तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना चैनल AKP ज्ञान में। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि जो भी अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं स्टूडेंट्स, तो उनके लिए एक ज़रूरी खबर आई है जो उनके बोर्ड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग द्वारा आया हुआ है नॉर्थ रीजन के लिए। तो इसमें जानकारी है इस अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए कि जो लॉकडाउन चल रहा है इसमें कैसे अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं और जो कर रहे हैं वो कैसे ड्यूटी जा सकते हैं। इसके लिए बोर्ड ने एक नोटिस जारी किया है। तो चलिए देख लेते हैं कि इस नोटिस में क्या है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं वीडियो को। तो ये जो है नोटिफिकेशन बोर्ड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग नॉर्थ रीजन के लिए इससे निकाला गया है, जो भारत सरकार के अनुपालन में, जो भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग के अधीन ये कार्य करता है, अंडर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन। तो ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया है ये 9/6/2020 को नोटिफिकेशन निकाला गया था और ये नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ है वेबसाइट पे। तो इसमें लिखा है टू द हेड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट ऑफ नॉर्थन रीजन ऑफ इंडिया, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट के जो हेड हैं नॉर्थन रीजन के। तो इसमें कौन कौन से स्टेट जो आते हैं, स्टेट ऑफ हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, नेशनल कैपिटल टेरिटरी ऑफ दिल्ली, यूनियन टेरिटरी ऑफ चंडीगढ़, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख। इसमें जो लिखा है सब्जेक्ट रिजम्पशंस ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग फॉर इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी डिग्री एंड डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप करेंट कोविड-19 पैंडेमिक रिकॉर्डिंग। तो इसमें जो जिनका अप्रेंटिसशिप रुका हुआ है डिप्लोमा और डिग्री में, तो उनके लिए यह जारी किया गया है। तो इसमें लिखा है डियर सर एंड मैडम, इन continuous to the office communication number ITNA 45/2020, this is the inform you that the establishment having necessary permission from the component government authority to call their employment for duty may also resume important apprenticeship training with the condition that, मतलब कि इसमें लिखा यही गया है कि जो भी गवर्नमेंट अथॉरिटी है तो अपने जो भी स्टूडेंट है जो अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं उनको कॉल करके बुला सकती है इस्टेब्लिशमेंट में कार्य करने के लिए। तो और निम्न कंडीशन के अनुसार, तो इसमें कंडीशन नंबर 1 दिया गया है कि इस्टेब्लिशमेंट टू इम्पार्ट ट्रेनिंग टू ओनली दिज अप्रेंटिस हु आर फाइलिंग द अंडरगोन अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग एंड सबमिट द विलीनेस एप्लीकेशन, यानी जो अपना एप्लीकेशन जमा कर दिया है और जो अप्रेंटिसशिप में ओके है उस वही केवल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए आ सकता है। नंबर ऑफ अप्रेंटिसशिप, सेकेंड आपका बी नंबर ऑफ अप्रेंटिस अंडरगोइंग ट्रेनिंग इन एस्टैब्लिशमेंट प्रमिस शुड नॉट बी मोर दैन 10% ऑफ एम्प्लॉय कॉल ऑन ड्यूटी, यानी कि 10% से अधिक ड्यूटी पे नहीं आ सकते हैं। फिर जो थर्ड नंबर है अप्रेंटिसशिप टू बी ट्रेंड अंडर सुपरविजन एंड सुटेबल क्वालिफाइड एंड एक्सपीरियंस ऑफिशियल, और जो ट्रेनिंग जो अप्रेंटिसशिप करने वाले स्टूडेंट है वो सुपरविज़न यानी कि सुपरवाइज़र के देख रेख में और क्वालिफाइड एक्सपीरियंस होने चाहिए। द इस्टेब्लिशमेंट शुड एक्सटेंड द फैसिलिटी टू अप्रेंटिसशिप ऑन एम्प्लॉय प्रिवेंशन अगेंस्ट कोविड-19। तो यह कोविड-19 से एम्प्लॉय को सुरक्षा के मद्देनज़र कार्य किया जाएगा। फिर नेक्स्ट, इस्टेब्लिशमेंट शुड इम्पोर्ट गाइडलाइन फ्रॉम द टाइम टू टाइम टू अप्रेंटिसशिप रिगार्डिंग प्रिकॉशंस, मतलब कोविड-19 से बचने के लिए टाइम टू टाइम पब्लिक प्लेस और मूवमेंट और रोड पे ये गवर्नमेंट गाइडलाइन के अनुसार उसको हेल्पफुल सहायता किया जाएगा। एंड इन केस ऑफ एनी अप्रेंटिस फाउंड इन कोविड-19 पॉजिटिव द स्टूडेंट शुड बी अरेंज फॉर द मेडिकल ट्रीटमेंट, यानी कि जो कंपनी रहेगी वो अगर कोई भी अप्रेंटिस करने वाला छात्र यदि कोविड-19 पॉजिटिव पाया जाता है तो उसके मेडिकल का ट्रीटमेंट आपका इस्टेब्लिशमेंट करेगा। फिर यू आर रिक्वेस्टेड टू रेगुलरली विजिट, मतलब आपको रिक्वेस्ट किया जाता है कि आप लगातार
इसके ऑफिशियल वेबसाइट, बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहें लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो ये एस.के. मेहता द्वारा, ये डायरेक्टर जो हैं अप्रेंटिसशिप एडवाइज़र, उनके द्वारा ये नोटिस निकाला गया है। तो आशा करता हूँ ये आपको नोटिस समझ में आ गई होगी। तो तब तक के लिए धन्यवाद। और भी ऐसे ही नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए।